Good morning, everyone. Today we are going to study some topics related to practical, that is some details about Ohm's law, some features of ammeter and voltmeter, rheostat, resistance box and miscellaneous. Miscellaneous means some questions related to practical but not covered in this part. So firstly, we will talk about what will be the pattern of practical examination for this half yearly. See, first thing is the question paper for practical based questions or simply practical will be 30 marks and it will have 30 questions. Some of them will be objective and some of them will be a very short type questions, descriptive questions. You have to write the answer. Maybe the question paper will be in Google format, means you have to write only the answers by ticking or by writing the answer in a previously typed form. All right, so there will be 10 to 15 questions of MCQs. And rest questions mean 20 to 50, 15 means 15 to 20 questions will be very short type questions. Here you have to write the answer also. All right, all these questions will be based on practical and some basic theory knowledge, means what is Ohm's law and this type of questions. There will be some theoretical questions also. So here you have to take the right answer and here you have to write the shortest or the precise answer only, not the descriptive answer. You have to write one or two lines and that will be enough. All right, so this will be our practical based question and no practical will be conducted, no practical other than this will be conducted. All right, so let's start by discussing one by one these topics. So firstly, we will discuss Ohm's law. See, Ohm's law, as we know, Ohm's law is what? At a constant temperature and fixed physical conditions, V is proportional to I. This is our Ohm's law. Alright, or we can say V by I is a constant for a fixed physical condition at constant temperature. Alright, it means there will be some change in the value of R when temperature will be changed. अब देखिए यहाँ पे होता क्या है, आपने सुना होगा कि जब रेजिस्टेंस, आपने एक रिलेशन भी देखा था कि टेम्परेचर बढ़ाने पे रेजिस्टेंस बढ़ जाता है, यानी हमारा वो जो वायर है इट विल हैव हायर रेजिस्टेंस एंड द करंट विल बी रिड्यूस्ड. सो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर से ज़्यादा ऊपर अगर हम कर देते हैं, यानी रूम टेम्परेचर या उससे 5-10 डिग्री से ज़्यादा करते हैं, तो हमारा रेजिस्टेंस वायर का बढ़ता जाता है और इस वजह से उसकी जो रेजिस्टिविटी है दैट विल इंक्रीज, बट द कंडक्टिविटी इज जस्ट बिकॉज इट इज रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टिविटी इट विल डिक्रीज. इट मीन्स दिस लॉ, दिस ओम्स लॉ डिपेंड्स अपॉन द फिजिकल कंडीशन एंड दिस लॉ, द वैल्यू ऑफ दिस लॉ विल चेंज. और एक और चीज़ होती है कि जब हमारी फिजिकल कंडीशंस प्रॉपर रहती हैं और टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नहीं रहता, तब यहाँ पे अगर हमने ये ग्राफ देखा था, आई वी ग्राफ हमने देखा था ना, सॉरी आई यहाँ पे, वी यहाँ पे, आई वी ग्राफ हमने देखा था. इन दैट केस वी हैव सीन फॉर नॉर्मल टेम्परेचर्स दिस वॉज स्ट्रेट लाइन बिटवीन आई एंड वी विल बी अ स्ट्रेट लाइन फॉर अ रेजिस्टर वायर. आई एम गोइंग टू टेल यू वॉट इज रेजिस्टर वायर एंड वॉट इज इन कंडक्टर एंड वॉट आर इंसुलेटर्स. सी हियर इट इज स्ट्रेट लाइन, बट इट इज एट नॉर्मल रूम टेम्परेचर और सम वैल्यू ऑफ टेम्परेचर नियर द रूम टेम्परेचर. ऑल राइट, बट एज द टेम्परेचर इज इंक्रीज दिस रिलेशन विच इज लीनियर इज चेंज्ड. कहीं ऊपर जाके जब बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हम बढ़ा देते हैं तो ये लीनियर न रह के कुछ चेंज हो जाता है, इट्स लीनियरिटी विल बी लॉस्ट. इट मीन्स दिस लॉ विल नॉट फॉलो एट पर्टिकुलर टेम्परेचर और अबव पर्टिकुलर टेम्परेचर. एंड वन मोर थिंग,
अगर हम उस टेम्परेचर से बहुत नीचे भी कर दें, यानी फ्रीजिंग पॉइंट के आसपास लेके चले हैं -273 केल्विन या -270 केल्विन, तो भी ये लीनियर टेम्परेचर, ये जो लीनियर रिलेशन है, ये नहीं रहेगा। यानी केवल ये जो स्ट्रेट लाइन जो है यही रिप्रेजेंट करता है हमारा ओम्स लॉ को। ऑलराइट, सेकंड इज कि ये जो टेम्परेचर है, चूंकि ये डिपेंडेंट है, टेम्परेचर डिपेंडेंट है हमारा ये जो लॉ है, दैट मीन्स ये कोई यूनिवर्सल लॉ नहीं है, ये एक नॉन यूनिवर्सल लॉ है। यूनिवर्सल लॉ वो होते हैं जो किसी भी फिजिकल कंडीशंस में और किसी भी पोजीशंस में वैलिड होते हैं, लेकिन ये ऐसा नहीं है, इसलिए दिस विल नॉट बी अ, इट इज अ नॉन यूनिवर्सल लॉ, नॉन यूनिवर्सल लॉ। तो ये दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है जो अक्सर पूछी जाती है। अब इसके बाद देखिए, चूंकि ये रेजिस्टेंस और ये डिपेंडेंट हो गया, अब इसमें हमने एक नाम दे रखा है ओम्स लॉ के लिए, ऐसे डिवाइसेस जो ओम्स लॉ को फॉलो करते हैं, दैट विल बी कॉल्ड ओमिक डिवाइसेस। ऑलराइट, ओमिक एंड नॉन ओमिक डिवाइसेस। सो लेट्स सी व्हाट आर ओमिक एंड नॉन ओमिक डिवाइसेस। हियर वी हैव अ क्वेश्चन, इट इज आस्किंग व्हाट आर नॉन ओमिक डिवाइसेस। सो we can say there are two type of relations for two different devices. One is a resistor device. सबसे पहले discuss कर लेते हैं resistors क्या होते हैं। Resistors, resistor, that is resistor. Resistor will be materials which at room temperature it does not have more or less, यानी उनकी जो conductivity होती है वो conductor से कुछ कम होती है और इंसुलेटर से कुछ ज़्यादा होती है। जैसे एक एग्जांपल होते हैं मैग्नीन, NIN, कॉन्स्टेंटन एंड नाइक्रोम। दीज थ्री वायर्स वी यूजुअली यूज इन आवर लैब। नाइक्रोम वायर्स आर रेजिस्टर्स, क्योंकि इनकी रेजिस्टिविटी इंसुलेटर की अपेक्षा बहुत कम होती है, मतलब ज़्यादा होती है, क्योंकि कंडक्टिविटी की अगर हम बात करें तो समझना ज़्यादा आसान होगा। इनकी जो कंडक्टिविटी होती है वो इंसुलेटर से तो ज़्यादा होती है, लेकिन कंडक्टर से कम होती है। इनकी रेजिस्टिविटी का जो ऑर्डर होता है, रेजिस्टिविटी का ऑर्डर, नॉट रेजिस्टिविटी वैल्यू, इट इज, its resistivity is of 10 to the power minus 8 ohm meters, ठीक है। अब ये 10 power minus 8 ohm meters ये इसकी order है। मैग्नीन की बात करें तो इसकी almost resistivity जो होती है वो 40 to 45, 40 से 45 के बीच में वैल्यू रहती है, इंटू 10⁻¹ ओम्स, तो ये इसकी रेजिस्टिविटी होती है। अब देखिए, ये इतनी रेजिस्टिविटी ना ही ये इंसुलेटर्स की जैसी है, क्योंकि इंसुलेटर की रेजिस्टिविटी की जो वैल्यू होती है, इट इज़ 10⁻¹⁴ ओम मीटर रेंज, तो ये उससे तो ज़्यादा ही है। तो ये रेजिस्टर्स हैं। अब ऐसे डिवाइसेस जो ओम्स लॉ को फॉलो करते हैं, यू कैन सी फॉर एन एग्जाम्पल, इफ वी यूज मैग्नीन, कॉन्स्टेंटन, नाइक्रोम एंड कॉपर ऑल्सो, देन दिस विल फॉलो दिस ग्राफ, मीन्स वी आई ग्राफ विल बी ए स्ट्रेट लाइन। दीज आर ओमिक डिवाइसेस, ऐसे डिवाइसेस जो ओम्स लॉ को फॉलो करते हैं, दैट विल बी कॉल्ड ओमिक डिवाइसेस। बट देर आर सम मोर डिवाइसेस लाइक ट्रांजिस्टर्स, डायोड्स, फिट्स, फिट मीन्स फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर्स, तो यहां लिख लेते हैं वन बाई वन, सम नॉन ओमिक डिवाइसेस आर डायोड्स, सेकेंड कैन बी ट्रांजिस्टर्स, ट्रांजिस्टर्स दीज आर नॉट ट्रांजिस्टर रेडियो, ये ट्रांजिस्टर है। ट्रांजिस्टर बहुत छोटा एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है, ठीक है, और उसका हम वन बाई वन तीनों का ग्राफ देख लेंगे अभी। फेट थर्ड विल बी अ फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर, ठीक है। तो यहाँ पे
डायोड्स जो होते हैं, डायोड्स के लिए अगर हम वीआई ग्राफ ड्रॉ करते हैं, इट इज वी इट इज आई, देन इफ इट इज अ पीएन डायोड तो उस डायोड का जो ग्राफ होता है ये एक ओम्स लॉ को फॉलो नहीं करता. मींस ये जैसे ओम्स लॉ है, जीरो पे जीरो वैल्यू और कुछ जैसे वैल्यू बढ़ाएं तो स्ट्रेट लाइन में करंट बढ़ती चली जाती है, लेकिन यहाँ पे हम देखते हैं कि जीरो से पहले कुछ वैल्यू तक धीरे धीरे बढ़ती है करंट, फिर तेजी से बढ़ती है, तो ये ओम्स लॉ को फॉलो नहीं कर रहा. सिमिलरली अगर हम वोल्टेज को उल्टा कर दें, यानी पॉजिटिव निगेटिव चेंज कर दें, ओम्स लॉ पे कोई असर नहीं पड़ता. बट हियर द ग्राफ फॉर इट इज फॉर डायोड्स, द ग्राफ एट निगेटिव वोल्टेज विल बी लाइक दिस, यानी बहुत पहले करंट बहुत कम रहेगी, फिर अचानक से करंट तेजी से बढ़ जाएगी. दिस वी विल स्टडी व्हेन वी विल स्टडी इन सेमीकंडक्टर डिवाइसेस. सो हियर यू कैन सी ओनली द ग्राफ विच इज नॉट अ स्ट्रेट लाइन, सो यू कैन से इट इज नॉट अ ओमिक डिवाइस, और यू कैन से इट इज अ नॉन ओमिक डिवाइस. सिमिलरली फॉर अ ट्रांजिस्टर, ट्रांजिस्टर के केस में भी ऐसा ही होता है. ट्रांजिस्टर में भी अगर हम एक पीएनपी ट्रांजिस्टर की बात कर रहे हैं, अब वो ट्रांजिस्टर के अलग अलग टाइप्स होते हैं, तो उसमें वी और आई ग्राफ में कुछ ऐसा इस तरीके की ग्राफ प्लॉट होती है. दैट इज नॉट द ओमिक ग्राफ, सो इट इज नॉट अ ओमिक डिवाइस, ऑलराइट, और इट इज अ नॉन ओमिक डिवाइस. सो दीज आर सम एग्जांपल्स ऑफ नॉन ओमिक डिवाइसेस. आपको ये क्लियर हो गया कि नॉन ओमिक डिवाइसेस ओम्स लॉ को फॉलो नहीं करते हैं. ठीक है, अब इसी तरह कुछ एक क्वेश्चंस और पूछे जाते हैं, जैसे ओम्स लॉ में स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस क्या है. ठीक है ना, इस तरह के दो चार क्वेश्चन और भी आप उसके बारे में जानिए. अब आपने देखिए, हम अपने कंपोनेंट्स पे आते हैं वन बाय वन. सबसे पहले मैंने आपसे कहा था कि हम ओम्स लॉ के बारे में डिस्कस करेंगे, देन वी विल कम टू अमीटर एंड वोल्ट मीटर. बिफोर दैट आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन, हियर वी हैव यूज्ड, व्हेन वी वर डूइंग प्रैक्टिकल वी हैव यूज्ड दिस वायर. दिस इज सिंपली अ कॉपर वायर, ये कॉपर ही है, एक सिंगल कॉपर है. मीन्स यहाँ पे कोई छोटे छोटे पतले पतले जो कॉपर उसके वायर्स को मिला के नहीं बनाया है, यहाँ एक सिंगल कॉपर वायर यूज़ किया है. ठीक है, और इसके ऊपर ये कॉटन कपड़े की वाउंडिंग है, आप देख सकते हैं. ठीक है, ये कॉटन कपड़े की वाउंडिंग है धागे की. तो क्यों अक्सर पूछा जाता है कि वाई वी यूजली रैप दिस कॉटन वायर ऑन दिस वायर और कॉटन वायर ये कॉपर वायर. सो जस्ट बिकॉज दीज आर इंसुलेटर्स, ये जो कॉपर है ये एक इंसुलेटर है, तो इसमें हमें दो फायदे मिलते हैं. पहली चीज़, तो इस कॉपर वायर में जो भी करंट फ्लो कर रही है, जो भी चार्जेस फ्लो कर रहे हैं, दिस विल स्टॉप दिस चार्ज कैरियर्स फ्रॉम लीकिंग आउटसाइड इन द एनवायरनमेंट. तो ये सबसे पहला तो उस चीज़ को बचाता है. दूसरी बात, अगर मान लीजिए कभी ये तार यहाँ टच हो गए, यानी दो तार आपस में टच हो रहे हैं, जस्ट बिकॉज दीज आर इंसुलेटर्स दे विल नॉट शॉर्ट सर्किट. ठीक है, तो ये दो तीन कारण होते हैं, और आप इसको बता सकते हैं कि ये हीटिंग इफेक्ट को भी कुछ कुछ रिड्यूस करता है. तो ये कुछ कारण है जिसके कारण इसमें वायर में कॉटन वाउंड की जाती है अलग से. ठीक है, और एक और क्वेश्चन होता है जो बहुत ज़्यादा यूज होता है, why we are using copper wire only as connecting wires? Connecting wire में हम copper ही क्यों use कर रहे हैं? Obviously हम चाहते हैं, जैसे हमारा circuit है, ठीक है, हम चाहते हैं, ये हमारा circuit था ohm's law के लिए था, तो इसमें battery जोड़ लेते हैं, वो वाली DC battery. अब यहाँ पे देखिए, हमें क्या करना था, we have used a wire which is resistance wire for which we have to calculate the resistivity or resistance per centimeter R. तो हमने क्या किया था, यहाँ पे एक अमीटर लगाया हुआ था. ठीक है, और उसके अलावा यहाँ पे जो था एक रिहोस्टेट भी लगाया हुआ था, एक रिहोस्टेट था, रिहोस्टेट, और यहाँ रेजिस्टेंस वायर के पैरेलल में हमने वोल्ट मीटर जोड़ा हुआ था और अमीटर को सीरीज में जोड़ा हुआ था, कुछ ऐसा अरेंजमेंट था. तो अब देखिए यहाँ पे क्या है, जो ये वायर्स गए हैं, दीज आर कनेक्टिंग वायर्स ओनली, अगर इनका खुद का कुछ रेजिस्टेंस होगा देन दे विल रिड्यूस द एक्चुअल करेंट, देन वी कैन नॉट मेजर द एक्चुअल करेंट. तो
हमें ऐसा सर ऐसा मटेरियल यूज़ करना है सर्किट को बनाने के लिए विच हैज़ वेरी वेरी लो रेजिस्टेंस, और ऐसा जो जनरली और सस्ता भी हो वो कॉपर होता है, वरना ऐसे तो रेजिस्टेंस अच्छा सिल्वर का होता है सबसे कम। लेकिन हम क्या कर सकते हैं कि सबसे सस्ता हमें लैब में इजली क्या अवेलेबल है, कॉपर, सो वी विल यूज़ कॉपर ओनली। तो ये कारण हो गया। अब देखिए एक और क्वेश्चन पूछा जाता है कि अमीटर और वोल्टमीटर को हमेशा हम अमीटर को हमेशा सीरीज में जोड़ा करते हैं, वोल्टमीटर को हमेशा हम पैरेलल जोड़ा करते हैं। तो देखिए इट द आंसर इज़ वेरी सिंपल, जस्ट बिकॉज वोल्टमीटर एक्चुअली मेजर्स द पोटेंशियल डिफरेंस, सो पोटेंशियल डिफरेंस बिटवीन द टू पोजीशंस ऑफ द सर्किट, यही पूछता है। और वो वोल्टमीटर क्या नापता है, वोल्टेज नापना चाहता है, करंट नहीं, ठीक है। तो इस केस में अगर हम इस दो, ये जो आर वायर है, रेजिस्टेंस वायर है, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस देखना चाहते हैं, तो पोटेंशियल डिफरेंस मींस दो पॉइंट के बीच का पोटेंशियल डिफरेंस, ठीक है। तो हम उसके दो एंड पॉइंट्स पे वोल्टमीटर जोड़ना चाहते हैं, एंड व्हाई इट इज कनेक्टेड इज पैरेलल, तो आंसर इज सेम, बट व्हाट अबाउट द वैल्यूज ऑफ रेजिस्टेंस और द वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस फॉर दिस वोल्टमीटर, कितनी होनी चाहिए, ज़्यादा होनी चाहिए कि कम होनी चाहिए। तो इसका जवाब है, जस्ट बिकॉज वी वॉन्ट टू मेजर ओनली द वोल्टेज नॉट द करेंट, सो वी वॉन्ट मिनिमम करेंट टू पास थ्रू दिस वोल्टमीटर, इस वोल्टमीटर से हम सबसे कम करेंट पास करवाना चाहते हैं। और किसी सर्किट में, सर्किट के किसी पोर्शन में करेंट कम से कम जाएगी या नहीं जाना पसंद करेगी, करेंट हमेशा ईजिएस्ट पाथ चूज करती है, तो वो कब होगा, जब रेजिस्टेंस उस पर्टिकुलर जगह का ज़्यादा होगा। तो अगर हम वोल्टमीटर को पैरेलल में जोड़ रहे हैं, देन इट हैज़ हायर रेजिस्टेंस, वेरी हाई रेजिस्टेंस, आंसर विल बी सो दैट मिनिमम करंट पास थ्रू इट और नो करंट पास थ्रू इट, आइडियली इट शुड हैव इनफाइनाइट रेजिस्टेंस सो दैट जीरो करंट विल पास थ्रू इट, लेकिन आइडियली हम इनफाइनाइट नहीं रख सकते, सो वी विल पुट एट 500, 200 ohms. All right. So this is the result why we connect voltmeter in parallel. Similarly, what about ammeter? Just because ammeter is a device through which charges pass and ammeter measures how much charge is passing through it. All right. तो कितनी current उसके अंदर से या charges pass कर रहे हैं, इसको होने के लिए उसके through pass होना चाहिए, इसलिए अमीटर को तो पहले सीरीज में ही जुड़ना जरूरी है। लेकिन अब एक और समस्या है, अमीटर को सीरीज में जोड़ रहे हैं तो उसका रेजिस्टेंस कितना होना चाहिए, ज़्यादा या कम। सी हियर, जस्ट बिकॉज वी वांट मैक्सिमम करंट, द होल करंट पासेस थ्रू अमीटर एंड दैट विल बी गुड, जितनी सर्किट में है अगर वो पूरी पास करती है तो ये बहुत अच्छा है। बट अमीटर इज मेड अप ऑफ सम कॉपर मटीरियल्स एंड सम अदर मटीरियल्स, सो देयर मस्ट बी सम रेजिस्टेंस ऑल्सो, सो वी वॉन्ट रेजिस्टेंस टू बी मिनिमम फॉर एमीटर सो दैट मैक्सिमम करेंट, द होल करेंट विच इज फ्लोइंग इन दिस सर्किट मस्ट पास थ्रू दिस एमीटर, सो एमीटर मस्ट हैव वेरी स्मॉल रेजिस्टेंस। तो पहली चीज सीरीज में क्यों जोड़ते हैं, क्योंकि हमें करेंट नापना है उससे, और करेंट तभी नाप सकते हैं जब उसके थ्रू होके ये जो चार्जेस हैं ये पास करें एमीटर के थ्रू होके, और उसका रेजिस्टेंस कितना होना चाहिए, सो रेजिस्टेंस विल बी वेरी स्मॉल सो दैट मैक्सिमम करंट पासेस थ्रू दिस। सो दीज आर टू डिफरेंट डिवाइसेस एंड देयर स्पेसिफिकेशंस। नेक्स्ट इज वी हैव यूज्ड रिहोस्टेट, रिहोस्टेट इज अ न्यू डिवाइस फॉर यू जस्ट बिकॉज इट इज सिंपली अ वेरिएबल रेजिस्टेंस, यहाँ पे हम इसको चेंज करते हैं, ये देख रहे हैं ये यहाँ कॉन्टैक्ट में है बहुत छोटे पॉइंट पे, ये देखिए ये इसके कॉन्टैक्ट्स हैं, आप देख पा रहे हैं कि ये ऊपर वाली लाइन में ये जुड़ा हुआ है, ये जो ये वाली है, तो यहाँ से ये एक मेटल इससे जुड़ा और दूसरा एंड इसका यहाँ जुड़ गया, यानी एक तरह से ये ऐसे होके ऐसे पास किया। इफ़ आई एम कंसिडरिंग दिस कम्प्लीट हियर, तो ये करंट यहाँ से चलेगी, इस पूरे वायर जितने भी ये वाउंडेड वायर हैं, ये खूब सारे वाउंडेड वायर हैं, इसमें से होते हुए इसमें से पास करेगी, देन इट विल कवर होल वायर। लेकिन अगर मैंने इसको इधर कर दिया
तो अब करंट यहां से चलेगी और इधर से होके इधर चली जाएगी, ये इस वायर में नहीं जाएगी। यानी जब यहां पे है लेफ्ट साइड में तो इसका रेजिस्टेंस सबसे ज्यादा है, सबसे कम है, क्योंकि वायर मिनिमम वायर यहां पे इस पूरे कनेक्शन में जुड़ा है, ये हिस्सा नहीं टच है। लेकिन अब जब हम इसको इधर कर लेते हैं तो ये पूरा इसी के अंदर पास हो गया, करंट पहले यहाँ चलेगी फिर इसके अंदर जाएगी फिर घूमते हुए सभी में से यहाँ निकलेगी, देन इट विल हैव मैक्सिमम रेजिस्टेंस। ठीक है, तो अगर ये रेजिस्टेंस है तो ये वायर किस चीज का बना हुआ है? चूंकि हमें रेजिस्टेंस चाहिए, रेजिस्टेंस ऐसा नहीं कि हमें मिनिमम चाहिए, तो हम कॉपर यूज नहीं कर सकते, बिकॉज वी वॉन्ट सम रेजिस्टेंस एंड कॉपर हैज वेरी लेस रेजिस्टेंस। दैट इज वाई दीज आर मेड अप ऑफ रेजिस्टर वायर्स। रेजिस्टर वायर्स की एग्जाम्पल मैंने आपको दी है, मैग्नीन, कॉन्स्टेंटन एंड नाइक्रोम, वी यूजली एड इट। सो जनरली इसमें कौन सा जुड़ा होता है? इसमें मैग्नीन वायर जुड़ा होता है। ठीक है, क्यों? क्योंकि हमें रेजिस्टेंस चाहिए, ज्यादा रेजिस्टेंस चाहिए, और ये चूंकि ये लाइन बाय लाइन इसको चूज कर रहा है तो इसमें बहुत नंबर ऑफ वैल्यूज है, जो चूंकि कंटिन्यूअस डिस्ट्रीब्यूशन दे दिया इसने, तो रेजिस्टेंस की डिस्क्रीट नहीं कंटिन्यूअस वैल्यू हम चूज कर सकते हैं यहाँ से यहाँ तक बढ़ते और घटते क्रम में। ठीक है, तो ये हो गया हमारा रिहोस्टेट, और ये जिस मटीरियल पे है दिस इज सिरामिक, सिरामिक पे लपेटा हुआ है, जिससे वो एक इंसुलेटर की तरह काम करेगा। और ये सभी वायर्स जो आप देख पा रहे हैं, ये सभी मैग्नीन के वायर हैं, इसके ऊपर भी कोटिंग की गई है जिससे ये आपस में शॉर्ट सर्किट ना करें, इसके ऊपर एक कवरिंग की गई है, पेंट किया गया, जिससे ये इंसुलेटेड रहें अगल बगल एक दूसरे से। ठीक है, तो ये केवल जहाँ टच कर सकते हैं वहीं पे ये फ्री हैं कंडक्शन करने के लिए। ठीक है, और देखिए ये तो बात हो गई वेरिएबल रेजिस्टेंस की। सिमिलरली वन मोर वेरिएबल रेजिस्टेंस वी यूजुअली यूज इन अवर लैब्स, दैट इज रेजिस्टेंस बॉक्सेस। लेकिन इनकी प्रॉपर्टी क्या है? वहाँ हम देखिए रिहोस्टेट में हम यूज़ करते हैं तब जब हमें जल्दी जल्दी वेरिएशन करना होता है रेजिस्टेंस का, और छोटे छोटे वेरिएशंस करने होते हैं, और रेजिस्टेंस को फिक्स करके किसी जगह पे वैल्यू नहीं लेनी है, जल्दी जल्दी बस वेरिएशन करना है, एंड वी आर टेकिंग द वैल्यूज ऑफ आई एंड वी। तो इस तरीके के जहाँ जहाँ वेरिएशन चाहिए वहाँ हम रिहोस्टेट यूज़ करते हैं। लेकिन एक डिवाइस और है वेरिएबल रेजिस्टेंस का, दैट इज रेजिस्टेंस बॉक्स। देखिए ये एक वुडन बॉक्स है जिसके अंदर वायर्स हैं, इसके अंदर ये डिस्क्रीट नंबर ऑफ वैल्यूज लिखी हुई है, देखिए 1 2 3 4, 1 2 2 5, और फिर उसके बाद यहाँ है ये 10 होगा, नहीं ये इन्फिनिटी रहता है, 10 20 रहता है, 50 100, और अगर एक बड़ा रेजिस्टेंस बॉक्स यूज करते हैं देन इट विल हैव 500 200 200 300 एंड सो मेनी वैल्यूज ऑफ डिस्क्रीट नंबर्स, जैसे 100 50 20 20 ऐसा है ना, इधर ये 1 2 2 5 है, इस तरह रहते हैं। तो अब ये रेजिस्टेंस बॉक्स का काम कैसे होता है, इसको जब हम नेक्स्ट प्रैक्टिकल कर रहे होंगे तो हम इसकी वर्किंग सिखाएंगे। फिलहाल इसमें दो टर्मिनल्स हैं, अगर हमने यहाँ से ये सभी कीज लगी हुई हैं इसमें, देखिए जब लगी हैं तो ये नॉन वर्किंग में है, मैंने यहाँ से एक टर्मिनल यूज़ किया, एक टर्मिनल यूज़ किया, मैं मान लीजिए 3 वोल्ट अप्लाई करना चाहता हूँ, तो यहाँ 1 2 2 5 लिखा हुआ है, मुझे 3 ओम अप्लाई करना है, 3 ओम रेजिस्टेंस, देन वी विल रिमूव दिस 2 एंड दिस 1, देन रिमूवल के बाद इसने 1 और 2 वैल्यू चूज किया, इसका मतलब अब इसका रेजिस्टेंस 3 है। मैं कहता हूँ मुझे 5 करना है, तो मैंने 2 और निकाल दिया, 5 हो गया, मैं कहता हूँ मुझे 10 करना है, देन 5 भी निकाल दिया, अब कितने हो गए, 5 2 7 2 9 1 10। तो थ्रू दिस वी कैन चेंज नंबर ऑफ रेजिस्टेंसेस, और हम जो मनाए वो चूज कर सकते हैं। अब इसको इस तरह से क्यों लिखा जाता है 1 2 2 5 10 20 20 50 100, इसको लिखने का कारण है कि इनके कॉम्बिनेशन से ये जो 1 2 2 5 है, 100 50 20 है, हम सारे नेचुरल नंबर्स जितने भी हैं एक लिमिटेड रेंज तक, जैसे इसके थ्रू हम 100 ओम तक का मैक्सिमम, या मतलब ये लगभग 200 ओम तक का हम आराम से अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जो रेजिस्टेंस को फिक्स वैल्यू रखा जाता है रेजिस्टेंस बॉक्स में, जस्ट बिकॉज वी कैन चूज एनी नंबर ऑफ वैल्यू यूजिंग द कॉम्बिनेशंस। ठीक है, इसी तरह 20,000 ओम्स तक के भी ओम्स लॉ, ये ओम रेजिस्टेंस बॉक्सेस आते हैं, वी कैन चूज इट। ऑलराइट, सो ये रेजिस्टेंस बॉक्स काम कैसे करते हैं, आप देख रहे हैं मैं की निकाल रहा हूँ और वो अप्लाई हो जा रहा है। अब जरा इसके बारे में सोचिए कि अगर ये की लगी हुई है, ठीक है, और ये की लगी हुई है, सिमिलरली दिस वन इज ऑल्सो अप्लाइड, यहाँ पे एक पिन दिया हुआ है जिसके थ्रू ये जुड़ा है,
यहाँ एक पिन दिया हुआ है जिसके थ्रू ये जुड़ा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे वो की लगी हुई है जिस पे इनफाइनाइट लिखा हुआ है, ठीक है, इनफाइनाइट लिखा हुआ है। अब देखिए इनके बीच में मैंने क्या दिखाया आपको, गैप्स थे, है ना, यहाँ गैप थे, इसी की को, इसी गैप्स को की ने भर रखा था इस तरह से। ये एक गैप है जिसको इस की ने भरा, इनफाइनाइट वाली ऐसे मान लेते हैं, ठीक है। ये अब देखिए यहाँ पे क्या है, ये जो गैप्स जब फिल रहते हैं तो ये सारा ही टच्ड रहता है, यानी अभी अगर सारे पिन लगे हुए हैं तो यहाँ और यहाँ के बीच में रेजिस्टेंस जितना मिनिमम है, यानी अगर मैं कह दूं अभी जीरो रेजिस्टेंस है क्योंकि पूरा कॉपर है और इसमें आसानी से पास कर जा रहा है। ये ऊपर वाला पोर्शन किस चीज़ का है, कॉपर का है, लेकिन जो अंदर वायर लपेटे रहते हैं इसके अंदर डबल वायर, जैसे यहाँ से इस वाले की अगर मैं बात करूँ, मान लीजिए ये 10 ओम्स है, ये 20 ओम्स है, 30 ओम्स है, तो यहाँ पे वायर इस तरीके के ये टच रहते हैं। ये वाला हिस्सा कॉपर का है, ये जो मटेरियल है ये कॉपर है, बट दिस इज नॉट कॉपर, दिस इज सम रेजिस्टर वायर दैट इज मैग्नीन और कॉन्स्टेंटर, ये क्या है, रेजिस्टर वायर है। तो अब देखिए जब मैं इसको रिमूव करता हूँ, यहाँ से मैंने मान लीजिए इसको निकाल दिया, तो अब जो करंट सीधे पास हो जा रही थी, इट इज़ पासिंग थ्रू हियर, जो अभी तक ऐसे चली जा रही थी, इसको टच रहने पे, अब चूंकि इनके बीच गैप आ गया एयर का, तो अब वो इसके थ्रू होते हुए ऐसे करके करंट इस तरह से ऐसे पास होके जाएगी, ठीक है। यानी उतना रेजिस्टेंस तो अप्लाई हो गया ना जितना इस वायर का है, मान लीजिए इस वायर का रेजिस्टेंस 10 ओम था और यही यहाँ पे अप्लाई हो गया, क्यों, क्योंकि यहाँ पे तो एयर गैप आ गया, इस पिन को मैंने हटा दिया यहाँ से, तो अब तार इसके अंदर से होके पार करता है। अब मान लीजिए इस वाले में भी ऐसा ही रहा होता कोई, तो अब ये मैंने इसको भी हटा दिया, तो अब ये दोनों पहले यहाँ पास करेगी करंट, फिर इसमें पास करेगी, तब जाएगी, तो इट विल हैव 30 ओम्स, ठीक है। तो कॉम्बिनेशन तो समझ में आ गया, बट वाई दिस इज डबल, हम एक वायर अब इसमें करते क्या हैं, आपने सुना है सेल्फ इंडक्शन, जब करंट पास होती है तो सेल्फ इंडक्शन आ जाता है, सेल्फ इंडक्शन से वो रेजिस्टेंस, वो एक तरह से वोल्टेज ड्रॉप करता है। तो ये जो दो वायर ऐसे आए हुए हैं, इनको ही इसके अंदर जो रेजिस्टेंस बॉक्स हमने देखा उसके अंदर ऐसे सिंपली नहीं रखते हैं उसको, अगर एक वायर ऐसे है तो वाउंडिंग करते हैं एक के ऊपर दूसरे वायर की, यहाँ से ये रोल कर देते हैं एक दूसरे से, डबलिंग कर देते हैं इस वायर को, क्या कहते हैं इस प्रोसेस को, डबलिंग कहते हैं। व्हाई इट इज डबल्ड, सो दैट फॉर फर्स्ट लेंथ दिस सेल्फ देयर विल बी सम सेल्फ इंडक्शन, एंड फॉर ये तो नीचे करंट नीचे आने के लिए है, लेकिन जब दूसरा पोर्शन को फॉलो कर रही होगी करंट, तो करंट ऊपर जा रही होगी, तो सेल्फ इंडक्शन दूसरे केस में भी होगा, इक्वल ही होगा लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में होगा, सो बोथ सेल्फ इंडक्शंस विल बी कैंसिल्ड आउट। सो फॉर कैंसिलिंग सेल्फ इंडक्शन वी डबल दिस वायर, डबल दी वायर इन रेजिस्टेंस बॉक्स। तो देयर आर सम वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वी यूजली आस्क इन वाइवा क्वेश्चन, ऑलराइट। सो दिस इज द मैकेनिज्म ऑफ रेजिस्टेंस बॉक्स। नाउ देयर इज सम क्वेश्चन फॉर योर होमवर्क, यू कैन सर्च इट एंड आंसर इट। फर्स्ट इज, वाट इज द मटेरियल ऑफ वायर यूज फॉर मेकिंग अ रिहोस्टेट। सेकेंड क्वेश्चन इज, वाई आर कनेक्टिंग वायर्स थिक एंड कवर्ड विद कॉटन थ्रेड। थर्ड क्वेश्चन इज ओम्स लॉ यूनिवर्सल लॉ, एंड फोर्थ वन इज, व्हाट आर नॉन ओमिक डिवाइसेस, एंड वन मोर क्वेश्चन इज आल्सो देयर, व्हाट आर ओमिक कॉन्टैक्ट्स। ऑलराइट, तो ये क्वेश्चंस आप प्रिपेयर करें अपने वाइवा बेस्ड प्रैक्टिकल बेस्ड एग्जाम के लिए, और इससे रिलेटेड सारे ही बैकग्राउंड थ्योरी क्वेश्चंस भी रहेंगे। ऑलराइट, थैंक यू।